जंगल में एक जादुई फ्रिज था जिसे लोग भूत फ्रिज कहते थे। उस फ्रिज में रखी हर चीज जीवित हो जाती थी। एक दिन एक लड़का उसमें एक सेब रख दिया। रात में सेब ने लड़के को डराना शुरू कर दिया। लड़का डर गया और फ्रिज से दूर भाग गया। लेकिन फ्रिज के जादूगर ने लड़के को वापस खींच लिया। फ्रिज में लड़के को कई जीवित वस्तुएं मिलीं। वहां से निकलने का कोई रास्ता नहीं था। लड़का फ्रिज में फंस गया और कभी नहीं निकला।